हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। दोस्तों ये वेबसाइट पर से, जो आप सारे जानते हैं, जो MCM का सारा स्पीकर, वूफर, ट्विटर और उसका क्रॉस ओवर सब कुछ बेचती है। बहुत महंगी है, चार्ज भी बहुत करती है, लेकिन ये सारे महंगे वाले MCM कंपनी के वूफर आप यहाँ से ख़रीद सकते हैं, इसलिए मैं उसी से ही मंगवाता हूँ। दूसरी भी एक कंपनी जो बेचती है, लेकिन उसमें GST नंबर डालना पड़ता है और मेरे पास GST नंबर नहीं है, वरना प्राइस में करीबन 1000 रुपये का फ़र्क पड़ जाता है। अगर इसके पास से लेते हो तो आपको 2500 रुपये में मिलता है। अगर दूसरी जो GST वाली कंपनी से आप लेते हो तो आपको 1500 रुपये में पड़ेगा, लेकिन आपको उसके ऊपर GST नंबर देना पड़ेगा और आप उसके बाद उसको GST का पैसा भरना पड़ेगा और कुछ इम्पोर्ट करने का ड्यूटी होता है, वो भी भरना पड़ता है। अगर ये वेबसाइट से लेते हो तो कुछ भरना नहीं पड़ता, सब कुछ पेड आता है और उसमें कभी शिपिंग का पैसा भी भरना पड़ता है। तो मैं आपको बता देता हूँ, बाद में लोग पूछते हैं भाई कहाँ से ख़रीदा, तो मैं अभी उसको पूरा अनबॉक्सिंग करके आपको बताता हूँ कि अंदर क्या है। तो दोस्तों, ये 2 ट्विटर मैंने ऑर्डर किए थे, मेड इन चाइना के हैं, और उसके बाद खोल के पता चलेगा, लेकिन मैं उसका कितना पैसा मैंने पे किया वो आपको बता देता हूँ। ये मुझे 648 रुपये में एक पड़ा है और आप देखते हैं उसके ऊपर 1297 रुपये 70 पैसा, 1297 रुपये 70 पैसा, और उसके ऊपर GST 233 रुपया GST लगाया है और 1531 रुपये में मुझे ये 2 मिले हैं। फिर भी कम दाम में मिले हैं। जो पेंडा कंपनी के मैंने ऑर्डर किया था वो 1500 रुपये का एक था, ये 1500 रुपये के 2 है और मेड इन चाइना है। तो अभी उसको खोल के मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे हैं अंदर से। देखते हैं पेंडा कंपनी से अच्छे हैं या ठीक है, पता नहीं। तो अभी मैं उसको खोल के आपको बता देता हूँ कि अंदर से ये कैसा है। दोस्तों, आप जानते हैं मैं झूठ नहीं बोलता, जो होगा वह सच्ची बता दूँगा और उसका साउंड टेस्ट भी थोड़ा करके बता दूँगा। मुझे भी चेक करना है कि इतने सस्ते क्यों हैं और पेंडा कंपनी वाले इतने महंगे क्यों हैं। वैसे भी डॉगी साउंड पर भी मिलते हैं, उनका भी मैंने ऑर्डर किया है, वो भी आए नहीं है। वो भी करीबन 1264 रुपये, यही कीमत में 2 मिलते हैं। तो अभी मैं उसको खोलता हूँ और देखता हूँ अंदर से कैसे हैं। तो दोस्तों, यहाँ ये रेड मार्क किया हुआ है, वो उसका पॉजिटिव साइड है। यहाँ भी रेड मार्क किया है, उसका पॉजिटिव साइड है। किसी भाई को ये प्रॉब्लम था, उसने यही ऑर्डर किया था, लेकिन उसको कौन सा पॉजिटिव है कौन सा नेगेटिव है वो पता नहीं चला था। तो मैंने उसको बताया था कि रेड मार्क किया होगा वो पॉजिटिव होगा। तो अभी ये है दोस्तों, दिखते हैं तो बहुत हैवी है, वजन में बहुत हैवी है। अभी मैं पेंडा कंपनी के भी उसके बाजू में रख के आपको दिखाता हूँ कि उसमें और इसमें क्या फ़र्क है। फिर उसका साउंड टेस्ट करके भी मैं आपको बताऊँगा कि उसका साउंड कैसा आता है। तो दोस्तों, मैं अभी सारा वायरिंग करता हूँ और साउंड टेस्ट भी पूरा, ये मेरे पास डॉगी साउंड कंपनी का क्रॉस ओवर है, उसके ऊपर ये बीच में है वो ट्विटर के लिए है। उसके अंदर वायरिंग करके आपको बताऊंगा, जिससे पता चले कि रियल में उसका ट्विटर का साउंड, ट्विटर की फ्रीक्वेंसी से कैसा आता है। तो आपको पता चल जाएगा। जैसे मैंने ऊपर टेस्ट करता हूँ, इसलिए ट्विटर की फ्रीक्वेंसी में मैं ये ट्विटर आपको चेक करके बताऊंगा। तो अभी दोस्तों, मैं उसका वायरिंग कर रहा हूँ। तो दोस्तों, मैं भी उसका साउंड चालू कर रहा हूँ। मैंने थोड़ा सैंपल सुना, बहुत अच्छा लगा मुझे साउंड। तो अभी मैं आपके लिए ऑन करता हूँ और इसमें मैंने ट्रबल बेस खोल दिया है, मिड रेंज में पूरा खोल देता हूँ
तो आपको सब जो एम्पलीफायर में जब खोलते हैं सब ऐसे मैंने सब खोल दिया है। और ये STK 4141 का एक नॉर्मल एम्पलीफायर है, उसके ऊपर मैं टेस्ट करके आपको उसका साउंड सुनाता हूँ। अभी मैं चालू कर रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों बहुत बढ़िया साउंड है, मुझे बहुत अच्छा पसंद आया। मैं झूठ नहीं बोलूँगा, बहुत अच्छा पसंद आया, क्योंकि मैंने ये क्रॉस ओवर थ्रू उसको बजाया, इसलिए उसका 100% फ्रीक्वेंसी मुझे मिल गया। तभी मैं उसके साथ एक पेंडा कंपनी का भी जो मेरे पास है, ये ट्विटर, वो मैं आपको उसके साथ में सुना, उसके बाद में बजा के बताता हूँ उसका साउंड कैसा आता है। तो दोस्तों ये पेंडा कंपनी का है, ये जो MCM कंपनी का है वो 1500 रुपये का 2 है, ये 1500 रुपये का 1 है। तो ये पेयर 3000 में 2 मिलती है, जो अमेजोन से मैंने ख़रीदा था। और ये MCM का 1500 रुपये में 2 मिला, जो मैंने ये वेबसाइट से मैंने ख़रीदा है। तो दोस्तों कुछ फ़र्क तो मुझे नहीं दिखता, मैं सच बताता हूँ। मैग्नेट की साइज़ में कोई फ़र्क नहीं है, सेम मैग्नेट दिखता है। ये है जो ऊपर से इस तरह से 3 स्क्रू लगाया हुआ है, और उसमें इसने नहीं लगाया, यहाँ से पूरा फ्लैट है। तो ये मेड इन इंडिया है और ये मेड इन चाइना है। तो आप ही सोच लो क्या फ़र्क है क्या फ़र्क नहीं है। प्राइस डबल है, ये 1500 रुपये में 2 है, ये 3000 रुपये में 2 है। तो दोस्तों मैं उसका भी आपको साउंड चेक करके सुना देता हूँ। तो दोस्तों मैं अभी साउंड ऑन कर रहा हूँ। दोस्तों मुझे तो कोई लंबा फ़र्क नहीं लगा,
उसका साउंड तो बेटर मुझे लगा। ये भी अच्छा है, लेकिन प्राइस के हिसाब से बहुत ज़्यादा प्राइस है। ये 3000 में 2 है, ये 1500 में 2 है। तो दोस्तों साथ में मैं ये पेपरकॉन वाला है स्वेटन कंपनी का, उसका भी साउंड बता देता हूँ। दोस्तों इसका भी साउंड बहुत अच्छा आ रहा है। पेपरकॉन है, सबसे सस्ते वाला ये है, 250-300 रुपये में मिल जाता है ये। दोस्तों सही बात बताऊं, जो पूरा मैजिक है साउंड का, ये क्रॉस ओवर है। ये क्रॉस ओवर बहुत अच्छा है, और उसमें से जो ट्विटर की फ्रीक्वेंसी निकलती है बहुत अच्छी निकलती है। इसके हिसाब से सारे ट्विटर बहुत अच्छे बज रहे हैं। अगर ये बराबर नहीं होता तो कुछ अच्छा नहीं होता। ये मेरे हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि अभी उसका तो डॉगी साउंड पर 1700 रुपये में 2 मिलते हैं, लेकिन मुझे पसंद आ गए क्योंकि उसका ट्विटर का और ऊपर का फ्रीक्वेंसी बहुत अच्छा है। तो दोस्तों यही वीडियो था। अच्छा लगे तो कमेंट में कुछ लिखना। मैंने जो विश किया उसमें कुछ आपको बराबर नहीं लगा और बराबर लगा, जो भी हो मुझे कमेंट में बताना, जिससे मुझे पता चले कि जो मैंने रिव्यू किया है वो बराबर है, जो मैंने बताया है सच है। ये पेपरकॉन वाला है, ये 1500 रुपये में 2 है, ये 3000 में 2 है, और ये 1500 रुपये में 2 है। प्राइस में बहुत सारा फ़र्क है, लेकिन क्वालिटी में कुछ लंबा फ़र्क नहीं है। सारा ये नेटवर्क के हिसाब से है। दोस्तों यही वीडियो था। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।